देखा, जब मुझे ऐसे नींद आती है ना, मुझे नींद आ जाती है। तो ना जब मैं सोती हूँ ना ऐसे, तो मुझे आवाज आती है आपकी खराटे की। कैसे हो जाती? खराटे ऐसे। तो मैं उठ के बोलती हूँ, मम्मा पापा खराटे ले रहे हो, मुझे नींद नहीं आ रही। तो अम्मा बोलती है मत खराटे ले, सुनो। तो मैं भी बोलती हूँ पापा मत खराटे ले। तो पापा मानते नहीं है, जैसे से उठाते ऐसे खराटे लेके सो जाते। और मैं जब भी मना करती हूँ मानते भी नहीं है और मैं सो जाती फिर।